अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एक्सप्लोर एवरीथिंग। दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं 5 से 6 महीने का 16,500 रुपये का दोस्तों ये कोटा का बच्चा है। बिल्कुल पांडा कलर में दोस्तों, माशाल्लाह गला पट्टी देख सकते हैं। 5 5 महीने का बच्चा है। वज़न आएगा लगभग 20 से 25 kg अंदाज़न वज़न है। वज़न ऊपर नीचे कम या ज़्यादा कुछ भी निकल सकता है। एकदम खूबसूरत कलर में है, जो अवेलेबल है आसाराम भाई के पास। आसाराम भाई के पास गाड़ी दोस्तों आती रहती है मुंबई, पुणे, कोकण, महाराष्ट्र के साइड में, और दूसरी साइड में भी दोस्तों ट्रांसपोर्टेशन वगैरह एकदम आसानी से हो जाता है। तो जिस किसी को अगर इंटरेस्ट है तो आप लोग डायरेक्टली बात कर सकते हैं दोस्तों आसाराम भाई से। आसाराम भाई का ये नंबर व्हाट्सअप पे अवेलेबल है। अगर वो कॉल नहीं उठा रहे या किसी कारण उनका कॉल नहीं लग रहा है तो आप लोग इस वीडियो का स्क्रीनशॉट निकाल के उन्हें व्हाट्सअप कीजिए। तो जैसे ही वो फ्री होंगे वो आपको रिप्लाई करेंगे दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अल्लाह हाफिज़। प्लीज़ सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल एंड शेयर विथ योर ऑल फ्रेंड्स। अल्लाह हाफिज़ दोस्तों। Enjoy the video guys, and again don't forget to share and subscribe.